ये बेल्ट की तैयारी हो रही है हमारी माशाल्लाह। ये हमारे साहब बेल्ट पे जो है ना कोट बॉन्ड लगा रहे हैं। इसके बाद हम लगाएंगे को बेल्ट। ये देखें इसकी रिपेयरिंग कर रहा है बंदा, कोट लगा रहा है। इसके बाद हम लगाएगा बेल्ट, फिर ये हमारा ब्रिज हो जाएगा तैयार।